अधिकतर ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन का यूज मॉडरेट या सीवियर हेमेप्टाइटिस में किया जाता है, मतलब 200-300 ml से ज़्यादा अगर ब्लड आ रहा हो, जो कि एक लाइफ सेविंग प्रोसीजर है। हेमेप्टाइटिस एक डेंजरस कंडीशन होती है क्योंकि एक तो ब्लड लॉस हो रहा होता है, इसके अलावा ब्लड अगर पेशेंट खांसी से निकाल नहीं पाता है तो ब्लड हमारे लंग्स को चोक कर सकता है, जिससे लाइफ रिस्क होता है। सो खांसी में ब्लड आने को हमेशा सीरियसली लेना चाहिए और तुरंत मेडिकल एडवाइस या केयर लेनी चाहिए।